हेलो मिस्टर स्वराज जी, आप कहां पर हैं? आपको किसी ने तहे दिल से याद कर रहा है। कृपया आप जहां कहीं भी हो जल्द से जल्द फोन उठाइए, वरना आपका फोन कट जाएगा। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। स्वराज जी प्लीज पिकअप द कॉल। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे, आप जल्द से जल्द फोन उठाइए, वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस्टर स्वराज जी प्लीज पिकअप द कॉल।